Assalamu alaikum everyone, how are you doing? I hope you're doing great. I'm good, alhamdulillah. Welcome back to my channel Asma's Digital World. If you are new और आपने अभी भी सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, अच्छे से कमेंट्स करें। जी, आज मैं आपके साथ एक होम रेमेडी जो है उसकी रेसिपी शेयर करूंगी। आई होप यू विल लाइक इट। और उसके लिए हमें ज़्यादा चीज़ें नहीं चाहिए। ये सारी चीज़ें जो हैं हर घर में अवेलेबल होती हैं और आसानी के साथ हम इसको 5 मिनट्स में जो है बना सकते हैं। इसके लिए हमें हाफ लेमन चाहिए था और 1 इंच जिंजर का टुकड़ा, और इसके अलावा 4 टेबलस्पून हनी चाहिए। और हनी जो है हम कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह से बोल और स्पून चाहिए इसको मिक्स करने के लिए। तो लेट्स स्टार्ट इट। सबसे पहले जो है जिंजर को आपने या तो ग्रेट कर लेना है या फिर अच्छी तरह से पीस लेना है, जैसे मैं पीस रही हूँ, या जैसे भी आप करना चाहें। बेसिकली हमें इसका जूस चाहिए और इस तरह आपने इसको स्कैनर में डाल के अच्छी तरह से स्पून के साथ प्रेस करना है ताकि इसका मैक्सिमम जूस जो है वो निकल सके। और बेस्ट तो ये है कि आप इसको कोई भी क्लीन क्लॉथ के अंदर डाल के अच्छी तरह से इसको जूस जो है वो निकाल लें। इसका ऑलमोस्ट जो है 1 टेबल स्पून जूस जो है वो निकल आया था। तो इसका 1 टेबल स्पून जो है जिंजर का जूस हो गया। और इसके अलावा जो है हम इसके अंदर लेमन ऐड करेंगे नेक्स्ट स्टेज पे। तो अब इसके अंदर जो है ये इस तरह से मैंने इसको अच्छी तरह से इसका जूस निकाल लिया है। अब इसको साइड पे रख दिया है और अब इसके अंदर हाफ लेमन को मैं अच्छी तरह से स्क्वीज़ करूँगी और इसका जूस जो है जितना निकल सकता है उतना इसको निकाल के जो है अच्छी तरह से मैं इसको अब मिक्स करूँगी स्पून के साथ, ताकि लेमन जूस और जिंजर का जूस है आपस में अच्छी तरह से कंबाइन हो जाए। अब नेक्स्ट स्टेप जो है इसके अंदर हमने 4 टेबलस्पून ऐड करना है हनी। हनी आपको पता है कुरान पाक में भी इसका जिक्र है और हनी में जो है वो शफा है। और हनी जो है वो मस्ट बच्चों को भी देना चाहिए और अपनी डाइट में भी मस्ट इसको शामिल रखना चाहिए। तो हनी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। अगर आपने ज़्यादा जो है वो आपको मीठा नहीं लेना और 3 टेबलस्पून ऐड कर सकते हैं, लेकिन मुझे ये 4 टेबलस्पून के साथ जो है इसका कम्बिनेशन जो है वो ज़्यादा अच्छा लगा था। तो ये अब मैं इसको अच्छी तरह से स्पून के साथ तीनों चीज़ों को मिक्स कर रही हूँ और ये एक सिरप की तरह से बन जाएगा। और इसको आप बच्चों को भी दें, खुद भी लें। और जिंजर जो है वो आपके इम्यून सिस्टम और डाइजेस्टिव सिस्टम को जो है वो बूस्ट करता है। हनी के अंदर तो वैसे भी शफा है और लेमन जो है वो विटामिन सी रिच है। और ये तीनों चीज़ें जो है अच्छी तरह से कंबाइन हो के जो है वो एक बूस्ट जो है आपकी बॉडी को देते हैं। और अगर आपको कोल्ड कफ है, फ्लू है, तो उसमें आपको काफ़ी रिलीफ मिल जाता है। और ये आप इसको इस तरह से बना के रख सकते हैं और फिर बच्चों को दे सकते हैं जी। और ये थी आज की वीडियो और आई होप आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। और अगर आपको अच्छी लगी है तो इसको मैक्सिमम शेयर करें अपनी फ्रेंड एंड फैमिली के साथ। आपसे मिलूंगी अब मैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, मुझे दुआ में याद रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।